नमस्कार दोस्तो मैं राजिंदर कुमार दोस्तो आज हम देखते हैं कि रोलेंड spdsx के अंदर अपना backup कैसे लोड कर सकते हैं ठीक है दोस्तो सबसे पहले हम अपने pen drive में देख लेते हैं कि हमारा backup इसके अंदर है या नहीं हमने यह अपनी pen drive को open किया उसके बाद यह roll and folder को open किया और फिर यह spdsx वाला folder open किया यह backup वाला folder मिल जाता है तो सपोज मैं यह last वाला backup डालना चाहता हूं तो इसको open किया तो यह देखिए यह वाली file जो है वो हमको load करनी है बैक आ जाएए देखिए तो इस file को हमने load करना है जो कि roll and folder के अंदर होना चाहिए spdsx उसके बाद backup folder और backup folder के अंदर यह वाला folder है जो हमें load करना है आजएए अब check कर लेते हैं अपने spdsx में कैसे load करते हैं तो pen drive हमने इसके अंदर insert कर दिया जिसके अंदर मेरा backup है उसके बाद menu बटन प्रेस करते हैं और इन arrow keys के थुरू last option पर आते हैं जो कि है utility फिर इस पर enter प्रेस कर देते हैं और हमारे पास यह सारे options आ जाते हैं तो यह देखिए यह हमारे पास एक third option है जो कि है load ठीक है तो इस पर हम एंटर कर देते हैं एंटर करने के बाद हमको all press करना है ठीक है क्योंकि हमको सारा ही backup load करना है तो हम all पर जा जाएंगे जैसे ही हम इस पर एंटर करते हैं हमारे पास हमको यह सारे backup शो कर देगा जो कि हमारे पास already इस pen drive के अंदर save है अब suppose मेरे को यह वाला backup load करना है इस पर आकर मैं एंटर कर देता हूं again और अब यह loading start हो चुकी है तो यह अभी क्या कर रहा है अब pen drive के अंदर हमारे जो इतनी ती backup जो save है उसमें एक particular backup मैंने लोड किया है तो फ्रेंट्स यह अभी loading start हो चुकी है और यह हमारे जो pen drive में backup जमारा हमने select किया था उसको load कर रहा है वो थोड़ा time लेगा वो depend करता है तो फ्रेंट्स के इस backup में कितना wave files हमने डाली हुई है तो यह timing उसके पर totally depend करता है ठीक है तो यह भी load हो रहा है तो फ्रेंट्स यह complete हो चुका है complete होने के बाद हम exit बन प्रेस कर देते हैं और इस backup के अंदर जो भी data था जो भी samples से जो भी loops से वो अब इसके अंदर load हो चुके है ठीक है friends, thank you friends